बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम भाई खैरियत से होंगे। इससे पहले अपनी वीडियो स्टार्ट करें, एक छोटी गुजारिश होती है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर लास्ट में क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। ये जो हमारी वीडियो है, आज की जो हमारी वीडियो है वो है फाइटर गोल्ड एमुनेशन के बारे में। इसमें हम अनबॉक्स करेंगे, आपको बुलेट के बारे में बताएंगे कि कैसी अच्छी है, नहीं है, 30 बोर में चलनी चाहिए, ये वो मतलब सारा हम जो है इसके बारे में आपको बता देंगे। दोनों पिस्टल्स हमारे पास हैं, मतलब कि ये पिस्टल भी है, इसका भी रिव्यू इंशाल्लाह जो है वो आपको आ जाएगा इसके बाद, इस वीडियो के बाद। और ये जो है वही जो पुराना पिस्टल है, इसमें दोनों में कंपैरिजन भी करेंगे इंशाल्लाह, और ये बताऊंगा भी मैं ये किसका बना हुआ है। लेकिन इस वक्त जो है दोनों पिस्टल खाली हैं, ठीक है, चेक करने की ज़रूरत नहीं है हमें। और हमारी जो बात हमने करनी है वो आज बुलेट भी करनी है हमने। फाइटर गोल्ड एमुनेशन, ठीक है। 3 डब्बियाँ थी, मैंने तीनों दी थी वो बेरेटा से भी, और इन दोनों से मतलब 50-50 राउंड्स जो हमने फायर किए हैं इसमें से। और इस वक्त जो है ये खाली पड़ी हुई हैं, और ये जो है ये भरी हुई है, ठीक है। इसमें से भी 3-4 राउंड्स हैं निकले हुए हैं, लेकिन ये मैं आपको थोड़ी सी जो है वो अनबॉक्सिंग और इसमें आपको मैं दिखा दूँगा। 46 राउंड है इसके अंदर तकरीबन। इसकी प्राइस के बारे में बात कर लें तो 1500 रुपये इसकी प्राइस है, ठीक है। 30 रुपये की एक गोली, मतलब 30 रुपीज़ 1 राउंड जो है वो आपको कॉस्ट करेगा। तो विच इज़ अ गुड थिंग, मतलब कि इससे महंगी नहीं होनी चाहिए। जो ये एमुनेशन है वो knoch का है, ठीक है, क्योंकि आप देखेंगे अक्सर कि knoch पे लिखा होता है फाइटर knoch। तो ये जैसे हमने ली थी, या मतलब जिनसे हमने कांटेक्ट किया था इस बुलेट के बारे में पूछा था, ये वो तो उन्होंने बताया कि ये फाइटर का knoch का बनता है। बेसिकली जो कंपनी जो है वो फाइटर है, तो फाइटर से जो है मतलब आगे जो 30 बोर में बनाया फाइटर गोल्ड बना दिया, और 9mm जो बना रही थी वो फाइटर knoch थी, तो वो knoch दे दिया और इसका नाम जो है गोल्ड दे दिया। आपको पता है knoch की बुलेट जो है वो बहुत अच्छी होती है, ठीक है, नो डाउट वो 9mm में बहुत अच्छी चलती है। लेकिन इन्होंने 30 बोर की गोली जो बनाई है वो बहुत ही इम्प्रेस किया हमें, ठीक है। ये मैं आपको बैक से दिखा दूँ इनका, मतलब इन्होंने लिखा हुआ है कि जी फाइटर गोल्ड, ये वो मतलब जो भी चीज़ें लिखी हैं, ठीक है। वैसी पैकिंग है जिस तरह आम जो होती है वो खाकी पैकिंग में जो आती है, ठीक है। ये हम खोल लेते हैं इसे। 50 राउंड्स हैं, ठीक है, मैंने प्राइस आपको बता दिया, 1500 रुपये प्राइस है। 30 रुपये की गोली है और 30 बोर की गोली है, तो 30 रुपये पर राउंड, ठीक है। आप इससे महंगी नहीं होनी चाहिए, अगर महंगी मिले तो ना लें, ठीक है, फिर वही बेहतर है। लेकिन गोली अच्छी है, मैं आपको ये आ गई ये बुलेट। इसी तरह जो है हम ये इन्होंने दिया हुआ, मतलब एक अपना गत्ते पे बनाया हुआ इन्होंने फाइटर गोल्ड एमुनेशन फैक्ट्री। तो ये आप उठाते जाएंगे तो 10 राउंड्स जो है वो नीचे से निकलते जाएंगे सारे। ये एमुनेशन है, ठीक है, इसका ये सारा ये आप देख लें, बहुत बेहतरीन है, ठीक है। लेकिन इसमें एक जो है वो मसला है कि आपको बुलेट में कोई मसला नहीं है, ठीक है, लेकिन इसमें एक इशू है कि आपको गन को ये बुलेट चलाने के बाद आपको गन को जो है वो लाजमी साफ़ करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो है वो काफ़ी कार्बन छोड़ जाती है उसमें, जिसकी वजह से जो है बैरल जो है वो काफ़ी गंदी हो जाती है, ब्लैक हो जाती है। तो आप ऐसा करें WD-40 या फिर फुल जो बॉइल्ड वाटर होता है वो बैरल से गुजार के ब्रशेस मार के फटाफट साफ़ कर लें, और फिर थोड़ी सी ऑयलिंग करके तो बैरल को बिल्कुल ड्राई कर लें। बैरल को कभी भी जो है वो गीला मत छोड़ें, क्योंकि वो बैरल जो है वो फिर जंग लग जाएगा, और फिर आप कहेंगे कि बॉइल्ड वाटर से लगी या WD-40 से लगी। तो WD-40 वगैरह कोई इशू नहीं होता, उसका इशू था। मैं आपको दिखा दूँ कि मैंने इसमें से अगर फायर किया तो इसकी जो है बैरल देख लें, अभी मैंने साफ़ नहीं की है, ठीक है, तो करोजन नहीं है इसमें, ठीक है, बिल्कुल भी, मतलब। लेकिन इसके अंदर जो है ये अपना जो कलर जो है वो छोड़ गया, ठीक है, ये जो अपना कलर है इनका गोल्ड वाला वो छोड़ गया। बता है जो बुलेट जो है वो बहुत अच्छी है। अभी हमारे पास 311 की ओरिजिनल बुलेट है, ठीक है। अब मैं इसके साथ रखूँ तो इसकी जो शेप और जो इसकी जो वो हाइट बुलेट की अगर हम देखें तो बिल्कुल सेम वही है, मतलब इनमें कोई फ़र्क नहीं है इतना, ये आप देख लें, ठीक है। वो ज़रा मोटी लग रही होगी वो कैमरे की वजह से जो है, क्योंकि लाइट थोड़ी पड़ती है, ज़्यादा पड़ती है, लेकिन दोनों बुलेट्स वो सेम है। सिर्फ कॉलर जो है इसका बारीक है, लेकिन इजेक्शन में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, मैं आपको हमें झूठ बोलूँ। बहुत अच्छी बुलेट है, ठीक है, मैं आपको बता चुका हूँ, वीडियो लंबी नहीं करूँगा। और एक जो मसला आता है वो हमारे भाई कहते हैं कि इनमें कुछ बुलेट जो होती हैं, हम 50 के जो हैं वो राउंड्स लेते हैं ये डब्बी के, तो इनमें जो है वो एक इशू आता है कि हम इस बुलेट इनमें से निकालते हैं तो उनमें कोई मतलब कि कोई वो बना होता है, एक निशान सा बना होता है,
कुछ बुलेट्स में कोई 5 कहीं में से निकलती हैं, कहीं में से 10 में निकलती हैं, कहीं में से 11 निकलती हैं। तो वो फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट मतलब कि होता है, उसमें ये नहीं होता कि इन बुलेट्स में कोई डिफ़ॉल्ट है या कोई ऐसा कोई मसला नहीं होता। ये वो बुलेट्स हैं जी, ये वाली, मतलब ये है फाइटर गोल्ड की, लेकिन ये इनमें ये निशान होता है, ये देखिए आप, ये जो है ये मतलब किस तरह राउंड है। तो कई लोग समझते हैं कि ये ट्रेसर तो नहीं निकला है ये वो, तो ये ट्रेसर की निशानी कभी भी नहीं होती है। मतलब कि काफ़ी लोग ये सोचते हैं कि ये वो हो, ये कुछ और बुलेट है, अमूमन तो बुलेट ये होती है जिसमें कोई निशान नहीं, लेकिन इसमें जो है कोई स्पेशल सा निशान है। अब मेरे इस बॉक्सेस में से ना, अब इन तीनों बॉक्सेस में से ये निकली हैं 1 2 3 4 5 और ये 6 7 8 9 10 11 निकली हैं बल्कि। तो मतलब इतना कोई ख़ास नहीं है, ये आम राउंड जो होते हैं। ये कई बार ये करते हैं इस तरह कि अब ये हर किसी में से 5 निकले हैं, अब इसमें से 1 निकला था, तो वो करते ये हैं कि अपनी गिनती पूरी करने के लिए ना कुछ राउंड जो है वो ऐसे बना छोड़ते हैं, मतलब कि अब उन्होंने मतलब कर दी होती है। तो हर 100 बुलेट्स या 50 बुलेट्स के बाद वो ये एक बुलेट जो है वो इस पर इस तरह निशान आ जाता है कि मतलब इतने हमने राउंड्स ख़त्म कर लिया, क्योंकि वो मैनुअल सारा ऑपरेटेड होता है, मतलब मैनुअल फिलिंग होती है इसकी। मैनुअल जो है वो खोके पे हम ये जो है वो सारा प्रेस करते हैं, जो दरे वाले होते हैं, तो उसकी वजह से इशू आया था। बाकी ऐसा जिसमें कुछ नहीं है। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, अगर नहीं पसंद आई डिसलाइक कर दें, और इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।